नहीं नहीं। गल और अमन और सुकून के लिए इंतहाई जरूरी है कि लड़ाई झगड़े से मुकम्मल परहेज किया जाए याद रखिए लड़ने और झगड़े में, में कोई भलाई नहीं बल्कि बला सरासर नुकसान, नुकसान है हमारा दीन दीन दी इस्लाम दी भी इसकी इजाजत नहीं देता झगड़ालू शख्स की मजम्मत बयान करते हुए मक्की मदनी आका दो आलम के दाता वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह पाक के पाक नजदीक सबसे ज्यादा नापसंदीदा ना शख्स वो है जो, जो बहुत ज्यादा झगड़ा करता जगड़ा जगड़ा जब जब है और इस से वो लोग इबरत हासिल करें जो बात बात पर लड़ते झगड़ते रहते हैं छोटी छोटी बातों पर गुस्से में आकर मार पीट पर उतर आते हैं इन्हें चाहिए कि फौरन इस बुरे फ्याल से तोबा करें

मेरे शरीक तिजारत तिजार थे, थे। यानी बिजनेस पार्टनर ते। थे ते। और बहुत अच्छे थे बहुत अच्छे शरीक थे।, थे आप, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी लड़ाई झगड़ा नहीं किया आइए झगड़ा करने के झगड़ा ना करने के जो फवाद हैं जो समरात हैं, वो भी समात फरमाते हैं शायद इसकी वजह से हम झगड़ा करने से बचने वालों में शामिल हो जाए नंबर एक, एक फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाया जो गलती पर होते हुए झगड़ना छोड़ दे उसके लिए जन्नत के किनारे पर एक घर बनाया जाएगा और फरमाया जो हक पर होते हुए झगड़ना छोड़ देगा उसके लिए जन्नत के दरमियान में एक घर बनाया जाएगा अल्लाह अकबर नंबर दो लड़ाई झगड़े और झूठ से बचने वाले को कामिल मोमिन करार दिया गया है पाक में है, बंदा मोमिन यानी बंदा पूरा मोमिन नहीं होता जब तक मजाक में भी झूठ को ना छोड़ दे और झगड़ा करना ना छोड़ दे अगरचे सच्चा हो नंबर तीन लड़ाई झगड़े से बचना गुमराही से हिफाजत का सबब है सरकार आलम वाली वाली का वो झगड़ों के सबब गुमराह हुई नंबर चार लड़ाई झगड़े से बचना ईमान की हकीकत मालेने का जरिया है हदीस पाक में है छह चीजें जिस शख्स के अंदर होगी वो ईमान की हकीकत को पालेगा इनमें से एक हक पर होने के बावजूद झगड़ा ना करना भी है नंबर पांच लड़ाई झगड़े से बचने वाले का दिल सख्त नहीं होता और ना ही इसके दिल में कीना पैदा होता है नंबर लड़ाई झगड़े से बचने वाला अल्लाह पाक की नाराजी मोल लेने से बच जाता है क्योंकि जो शख्स बेजा यानी नाजायज झगड़ता है वो हमेशा अल्लाह पाक की नाराजी में होता है यहां तक के इसे छोड़ दे नंबर लड़ाई छोड़ देना ईमान की लज्जत पा लेने का सबब है सल्लल्लाहु अलैहि जिसमें तीन बातें होंगी वो ईमान की मिठास को पा लेगा इनमें से एक हक पर होने के बावजूद झगड़ा छोड़ देना है नंबर आठ लड़ाई झगड़े से बचने वाले को शफात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु सल वसल्लम नसीब, नसीब होने, होने की बशारत है

लड़ाई झगड़ों से, से बचने, बचने की तोफ़ी अता फरमाए और इसके जो बरक़ात हैं है है उनको भी नसीब फरमाए पर पर लड़ाई झगड़ा से बचना चाहिए पाक अमल की तोफ़ी अता फरमाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम